अबे क्या है यार तू भी पॉकेट का किल दिला दिया उसको एक। ठीक है देख ले नेड भूखा मोली में। Bring up voice chat. अबे ये क्या क्या लगा इसको बदला लेगी अभी। टीस मार दो गंदा ले गिराई हो थी गया भाई, फिनिश। हवा में गिरा दी थी भाई, पड़ेगा वो वाला शॉट। ये इसको जबरदस्त लगा। चलो कुछ तो कहा भाई, क्या ही बोले यार। यहीं पे बैठ जा। अबे तेरे को भी जाने की बहुत जल्दी लगी रहती है। भाई किल उसको न दे रहे, पीछे आ जाएगा। मरने तो मुझे किल मिल उसको। किल, अरे जा क्या कर रहे हो भाई, तुम्हारे सामने किल उठा ली क्या मैंने, अपनी नेट से मारा था। फिर क्यों मरा था? ये वाला मैच भी लगी ले रही है इसको भाई, लगी। बराबर पहुंचे, क्या ही बोले। फॉलो करो, जैड मेरे पीछे आओ, जैड मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ। ये लो, सुनो सुनो सुनो, ये तलवार लो, जैड सुनो सुनो सुनो, पीछे आओ। वो मुझे मार ही नहीं पाएगी, अब देखो उसको कैसे चढ़ाता हूँ। जैड मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ, तलवार तलवार लेके आओ, आओ मेरे पीछे आओ, कटाना लेके।
मेरे पीछे आओ, इसको यहाँ पे ऐसे करो, बस ऐसे करके ऐसे करो। अरे यार मुझे नहीं करना है, यहाँ पे ऐसे यूज करो, Marked a बहुत दूर location. जाओगे। अरे इधर नहीं, वैसे नहीं, वैसे नहीं, मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ। जैट इधर आओ, ये देखो ऐसे, ये है ये। बस बस। भाई तुम जैट तुम बेइज्जती कर रहे हो यार। देखो ऐसे जैट जैट मेरे पीछे आओ, जैट मेरे पीछे आओ। जैट आ जाओ, अभी उधर है जैट, इधर आओ इधर आओ। अरे मैं गया। अरे यार ये तलवार आना रही है यार, वो तुमको भी देगी टोचर, मुझे पता था तलवार से मत भी मारते, कोई इज्जत नहीं है भाई, कोई इज्जत नहीं है, सही बता रहा हूँ। मैं वो डिस्काउंट भाई बन जाऊंगा 5 गोली पे। भाई वो गुस्सा आ गया, भाई गुस्सा आ गया, जाट अपने बस तो पीछे चले जाओ। भाई गुस्सा आ गया, जाट पीछे चले जाओ, गुस्सा आ गया। जाट अंदर जाओ तो बस देखो, बोला ना गुस्सा आ गया, जाट वरना गुस्सा आ गया। भाई गुस्सा रिवाइव होने दो, चीटर।